देखते हैं कौन कौन है भाई वह। सबको भेज रहे हैं मैसेज। ना तो दुबई म्यूजियम वाला एरिया उधर। दुबई में जो ठीक हो, इसमें बात करने से सब जाएगा आवाज अभी। पुराना एरिया है, पुराना एकदम नीम का पेड़ लगा एकदम। ये वो पेड़ देखता कितना पेड़ है इधर। हाँ है पूरा पॉश है। ये साला पार्किंग नहीं मिलता होगा। बहुत भीड़ है, सब छुट्टी के दिन जितना नेपाली नेपाली सब हो जाता घूमने के लिए वहीं। सस्ता एरिया है ना। सस्ता ना, एरिया महंगा है लेकिन वो सेंटर है दुबई का वहाँ ना, इसीलिए सब लोग वहीं घुस जाता है घूमने के लिए। ये वो लुलू आया, देखा जो लुलू तुम सामने देखो, लुलू दिख रहा है बड़ा सा सामने देखो। ये देखो राइट साइड में देखो लुलू है। ये देखो राइट साइड में देखो लुलू दिखा। ये हमारा लुलू का घर है। ये घर लुलू का। हाँ हमारा एयरपोर्ट पहले भैया इसी मेरी कंपनी में काम करता था, इस फोर्ट में, बाद में चलेगा तो चलेगा। तुमने क्या बोला? तुमने पूछ भी रहा था मासूमियत से। तुमने ये किया है? बोलना मत अभी, रिकॉर्डिंग में। नाइस, अरे वो नाइस, जोड़ो भाई, कोई परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट। हाँ अब रखती है तुमको। कहाँ आ गए हम लोग? देखो तो, अरे बाप रे बाप, किधर आ गए हम लोग? देखा दुबई, ये देखो पोर्ट है, दुबई कस्टम बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? इस पे टच नहीं करने का, नहीं तो मारेगा। आओ आओ लाइव में सब। अच्छा है जीवन। बोलो हाय। रुको लड़ता हूँ मैं। हो गया तुम ऐसे घुस जाओ, पुलिस आएगी देखेगी तुमको। पुलिस आती जीवो, देखो देखो पुलिस आए, देखो ये आ गया पाक भाई। आ गया पुलिस, आ गया। गाली तो खुद से डाली मेरी। सो गए जी। पुलिस आ गया, जल्दी उठो जल्दी उठो, मारेगा पुलिस, जल्दी उठो, जो पुलिस मारेगा देखता है। देखो उठ जाओ, पुलिस आती है। झूठ बोली तुम। देखो पुलिस अभी गई उधर से, पुलिस। You know the police is going right. No. Just now, police moving around. No. No. ट्रैफिक कितना देखो।
सिग्नल देखो, ये वो ट्रैफिक देखो। देखो देखो जल्दी जल्दी ऊपर देखो, देखो देखो जा रहा फ्लाइट देखो जल्दी। देखो एमिरेट्स गया ऊपर से। देखो देखो हवाई देखो फ्लाइट्स गया ऊपर, दिखा तुमको? देखो एमिरेट्स जा रहा है। इसी फ्लाइट से तुम भी आया था। हाँ मुझे मालूम है, इसी फ्लाइट से आया था, मुझे पता है। मैं ऊपर से देखती थी तुमको। हाँ पता चला मुझे, उसी का फ्लाइट से आया तो मैं देखा था तुमको। एमिरेट्स फ्लाइट है। एमिरेट्स यस परफेक्ट। जो तुमको देखती हूँ भी मैं इतने से। देखो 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 आस्ते आस्ते पकड़ के बैठो। दुबई हॉस्पिटल। तुमको भी देखती हूँ भी मैं। ये है दुबई हॉस्पिटल। तुमको भी देखती हूँ मैं। देखो देखा था ऊपर से। इमरान देखो देखो आगे देखो। हाँ ऊपर से देखती हूँ मैं। हाँ मैं हाय बोला था ना तुमको, मैं हाय बोला था ना ऊपर से, हाय ऐसे किया था ना तुमको। हाँ मैं आ रही थी दुबई में, इसलिए तुम्हारे पास दुबई में। तुम तो देखा था ना ऊपर से। मैं खाना खा रही थी, केक दिया। हाँ परफेक्ट। केक भी दिया। ओके केक। हाँ 2 केक ली। और क्या लिया? 2 केक। और 3 चॉकलेट। अच्छा आज का दिन फ्री, पार्किंग फ्री है दुबई में। देखो आज कितना। देखो उधर सामने देखो सामने। तीन दिन था। कहाँ पहुँचे हम लोग बाबू? ये दुबई हम लोग मुरक्काबाद आसपास में है। मुरक्काबाद इस लगा इंडिया वाला जगह। मुरक्काबाद तो ओल्ड सिटी है ना, दुबई ओल्ड सिटी बोलते हैं इसको। ग्रीनरी दिख रहा है हर जगह इधर पेड़। दुबई का ओल्ड सिटी है ये। अच्छा ये ओल्ड सिटी है। आगे उसके घर पर आसपास में घर है उसका। अजीबू देखो किधर आ गए हम लोग, दुबई ओल्ड सिटी। अप एंड डाउन हो गया ना अभी। आगे हम यहीं पे घर है इसका, उसको मैसेज कीजिए कि आगे कहाँ पे है। एक सेकंड में जाके मैसेज करेंगे आगे। देखें ओके गाइस हम लोग पहुंच गए हैं दुबई के बर दुबई में। ये देरा है, दुबई देरा है। दुबई देरा में यहाँ मिलने आए हैं किसी से, किसी काम है कुछ तो सही में यार। तो दम ये पुराना सिटी ओल्ड सिटी है ये दुबई का ओल्ड सिटी। फ़ोन कीजिए अलमाया सुपर मार्केट के पास, ये वाला में दिखा रहा है बिल्डिंग में घर उसका। पार्किंग भी नहीं है यहाँ पे, मसला है। अजीबो ओके गाइस बाय। गाड़ी आ रही है, मैसेज कीजिए।